दोस्तों एक बेचारे डॉगी के पेट में आर पार सरिया घुसा होता है और ये सरिया ना जाने कब से घुसा हुआ होगा। बेचारा दर्द की वजह से रो रो कर चिल्लाकर इंसानों से मदद मांग रहा होता है। तभी ये भले इंसान उसकी मदद करने के लिए पहुंच जाते हैं और उसे उस सरिये से निकालने की कोशिश करने लग जाते हैं। वो ब्लेड से सरिया काटने लग जाते हैं लेकिन उससे सरिया नहीं कटता। फिर उसके बाद वो कटाई वाली मशीन लेकर आते हैं और उससे सरिया काटने लग जाते हैं। दोस्तों अगर आपको ये देखकर दया आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दें। फिर वो उसके बाद डॉगी को अपने घर ले जाते हैं और उसकी खूब अच्छे से मरहम पट्टी करते हैं और कई दिनों तक मरहम पट्टी करते रहते हैं। उसके बाद उसके जख्म भर जाते हैं और बिल्कुल ठीक हो जाता है। दोस्तों ऐसे भले इंसानों के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना तो बनता है। और आपने भी किसी जानवर की मदद की हो तो कमेंट सेक्शन में बताएं।